ये पार्सल आया है अमेज़न से। चलो इसको जल्दी से खोल के देखते हैं। हाँ। मेरे पास आ जाना। क्या क्या? दीदी जल्दी क्यों खोलियो इसको? टन टन। ये इसमें क्या है? हल्क है, स्पाइडरमैन है, आयरन मैन है, और ये रेड मैन होता है ना, रेड मैन। मम्मा जी ओ देखो। और ये टॉय है किसका? मीमू का। सो थैंक यू मम्मा। अगर आपको ये हल्क, स्पाइडरमैन, सुपरमैन और आयरन मैन पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। थैंक